بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز طلبة سبق نمبر 140 اور باب ما يوجب القضاء والكفارة اور اس کی فصل ہے آزار کے بیان میں جو روزہ کو افطار کرنے کے لیے کی اجازت جن میں ہے اور اس میں ہم روزہ توڑنے کے آزار کا بیان پڑھ رہے ہیں اور اس کا حصہ دوم ہے فَمَن مَاتَ وَعَلَيْهِ قَضَاءُ رَمَضَانَ فَأَوْصَى بِهِ أَطْعَمَ عَنْهُ وَلِيُّهُ لِكُلِّ يَوْمٍ مِسْكِينًا نِصْفَ سَاعٍ مِّن بُرٍّ أَوْ سَاعًا مِّن تَمَرٍ أَوْ شَعِيرٍ مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص فوت ہو جائے اور اس کے اوپر رمضان المبارک کے روزے قضا کرنے لازم ہوں اور اس نے قضا نہ کیے ہوں اس کی موت کا وقت قریب آ گیا اس نے وصیت کی اپنے وارث کو کہ میری طرف سے ان اتنے روزوں کا فدیہ دے دیں تو وارث اس کی طرف سے ولی اس کی طرف سے فدیہ دے گا ہر ایک روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو فدیہ دے گا فدیہ بالکل صدقہ فطر کی مقدار ہے جتنا صدقہ فطر کی مقدار ہم نے ابھی پڑھی ہے پچھلے اسباق میں بالکل وہی ہے کیا ہے جی نصف سا گندم یا ایک سا کھجور یا ایک سا جو یہ دے دے یا ان کی قیمت دے دے یا اتنی قیمت کی بقدر اس کو دو وقت کا کھانا کھلا دے لِأَنَّهُ عَجَزَ عَنِ الْأَدَائِ فِي آخِرِ عُمْرِهِ کیونکہ اب وہ عاجز آ چکا ہے اس کو ادا کرنے سے اپنی عمر کے آخر میں فسارہ کا شیخ الفانی یہ شخص بھی وہ شیخ فانی ہی کی طرح ہو گیا ثُمَّ لَا بُدَّ مِنَ الْعِسَائِ عِنْدَنَا پھر مسئلہ یہ ہے کہ کیا وصیت کرنا ضروری ہے اس کے لیے بغیر وصیت کے بھی ورثہ اس کی طرف سے دے دیں گے فرماتے ہیں نہیں وصیت کرنا احناف کے نزدیک بہرحال ضروری ہے اگر اس کے ذمہ کچھ حق لازم ہو خلاف الشافعی رحمہ اللہ سوائے امام شافعی رحمہ اللہ کے فرماتے ہیں کہ وصیت لازم نہیں ہے وَعَلَى هَذَا الزَّكَاةِ اسی طریقے سے زکوٰۃ بھی اسی اختلاف پر ہے کہ احناف کے نزدیک اس کی بھی وصیت کرنا لازم ہے اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کی وصیت کرنا لازم نہیں ہے پھر زکوٰۃ کے اندر بھی اس نے وصیت کی تو پھر اس کی طرف سے ورثہ ادا کریں گے اور اگر نہیں کی تو پھر ورثہ کے اوپر کرنا لازم نہیں ہے ہاں اگر ورثہ اپنے طور پر اس کی طرف سے فدیہ دے دیں یا زکوٰۃ ادا کر دیں تو اللہ تعالیٰ سے امید کی جا سکتی ہے کہ وہ اس کے اس حق کے اندر لگا دیں گے ہُوَ يَعْتَبِرُهُ بِدُيُونِ الْعِبَادِ امام شافعی رحمہ اللہ اس کو قیاس کرتے ہیں بندوں کے قرض اور حقوق کے اوپر کہ بندوں کا جو قرض ہوتا ہے دین جو ہوتا ہے وہ تو بہرحال دینا پڑتا ہے اگرچہ وہ اس کی وصیت کرے یا نہ کرے اِذْ كُلُّ ذَلِكَ حَقٌ مَالِيٌّ لہٰذا یہ بندوں کا قرضہ بھی اور زکوٰۃ بھی اور اسی طریقے سے فدیہ بھی یہ سب حق کے مالی ہے یجری فیہ النیابہ اس میں نیابت چلتی ہے لہٰذا ورثہ اس کی طرف سے نائب بن جائیں گے ورنا احناف فرماتے ہیں اَنَّهُ عِبَادَةٌ وَلَا بُدَّ فِيهِ مِنَ الْاِخْتِيَارِ یہ زکوٰۃ اور فدیہ یہ ایک عبادت ہے اور عبادت جو بھی ہو اس کے اندر انسان کا بندے کا خود اپنا اختیار وہ ضروری ہوتا ہے بغیر اختیار کے تو اگر ہم اس کے اوپر لازم کریں گے تو یہ تو آزمائش اس کے لیے ہو جائے گی اور یہ تو تکلیف ما لا یطاق ہے وَذَارِكَ فِي الْإِيصَائِ اور یہاں پر جو آخری عمر کے اندر روزہ جو عبادت ہے اس کے حال اس کی جو اس کے اوپر لازم ہو چکے ہیں تو اس کے اندر اختیار اس کا اب صرف وصیت کرنے کے اندر ہی ہے اور کوئی بھی نہیں ہے دون الوراثہ سوائے وراثت کے کیونکہ وراثت جو جاری یعنی ہوگی اس کی اس کے مال میں وہ تو لِأَنَّهَا جَبَرِيَّ وہ تو غیر اختیاری ہے وہ اس کے اختیار میں نہیں ہے وہ تو اس کے اختیار کے بغیر ہی اس میں جاری ہوگی لہذا ایسا نہیں ہم کہہ سکتے کہ یہ وصیت نہ بھی کرے تو اس کی جو وراثت ہے پیچھے تو اس وراثت میں سے چونکہ وہ اس کا اختیار ہے یعنی اس کی اپنی ملکیت ہے اس میں سے فدیہ دے دیں گے تو ایسا نہیں ہے بلکہ باقاعدہ وصیت کرنا تو اس کے اپنے اختیار میں ہے لہذا یہ یہاں پر ضروری ہو جائے گا اور وراثت جو ہے وہ اس کے اختیار میں نہیں ہوتی جو میں لوگوں کو ملے گی کیونکہ وہ ایک جبری چیز ہے ثم ہوا تبرع ابتداء یہ جو وصیت کرنا ہے ابتداء میں یہ ایک تبرع ہے کیونکہ وصیت ویسے بھی انسان کرتا ہے تو اپنے مال کا ثلث دیتا ہے کہ تاکہ میرے گناہوں کی معافی ہو جائے اور میرے گناہوں کی معافی اس طریقے سے ہو جائے کہ اس میں سے ایک حصہ کسی غرباء کو یا فلاں بندے کو
चला जाए। तो इब्तदान तो ये तबर्रो है, हत्ता युतबरो मिन सुलुस, इसीलिए इसका सुलुस से ही एतबार किया जाएगा, यानी इस वसीयत का सुलुस में से ही फिदिया देना पड़ेगा। वस्सलातु कस्सौमी, नमाज रोजे की तरह है, एक नमाज का फिदिया है वो एक रोजे की फिदिये की बकदर, यानी एक सदका फितर। इस्तेहसान अल मशायख, मशायख के इस्तेहसान की वजह से, वरना क्यास का तकाजा तो ये नहीं है कि रोजे की नमाज की जगह पर फिदिया दे दो, क्योंकि नमाज एक बदनी इबादत है और फिदिया तो एक माली इबादत है, लेकिन इस्तेहसानन ये कि अब चूंकि वो पढ़ नहीं सकता, दुनिया से जा रहा है, तो लिहाजा एक नमाज का एक फिदिया दे दिया जाए उसकी तरफ से और उसकी वो वसीयत करे। वकुल्लु सलातिन, हर नमाज तो तबरो बिसौमि यौमिन, एक दिन के रोजे का साथ उसका एतबार किया जाएगा, वह सही मुफ्तबी कौल यही है। वला यसूमु अनहुल वली, जो वली उसकी तरफ से रोजा नहीं रखेगा, वला युसल्ली नहीं उसकी तरफ से नमाज पढ़ेगा, लिकौल ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला यसूमु अहदुन अन अहदिन, कोई आदमी एक दूसरे की तरफ से रोजा नहीं रखेगा, वला युसल्ली अहदुन अन अहदिन, और ना ही कोई एक दूसरे की तरफ से नमाज पढ़ेगा। यह रवायत मरफू तो नहीं है, लेकिन मौकूफन ये अब्दुल्ला बिन अब्बास और हजरत अब्दुल्ला बिन उमर से मरवी है, और हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास की रवायत ये सुनन कुबरा के अंदर है, इमाम नसाई ने इसको जिक्र किया है। ला युसल्ली अहदुन अन अहदिन वला यसूमु अहदुन अन अहदिन वला युत्इमु अनहु मकान कुल्ली यौमिन मुद्दमिन हिंता, और हजरत अब्दुल्ला बिन उमर की रवायत मुसनफ अब्दुर्रज्जाक के अंदर है कि ला युसल्लीन अहदुन अन अहदिन वला यसूमु अहदुन अन अहदिन। मन दखला फी सलात अत-तत्वउ औ फी सौम अत-तत्वउ थुम्म अफसदहु क़ज़ाहु, अब यह है कि नफली रोजा अगर कोई शख्स शुरू करता है और उसके बाद फिर उसको फासिद कर देता है, तोड़ देता है, तो उसकी कजा इसके जिम्मे लाजम हो जाएगी। और नमाज का जिक्र इसमें साथ एक जोड़ के तौर पर कर दिया कि वो अगर नफल नमाज अगर कोई बंदा शुरू करता है फिर तोड़ता है तो वो भी लाजम हो जाएगी, वरना नमाज का जिक्र किताबुस्सलात के अंदर आ गया है। इसमें इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह इख्तिलाफ फरमाते हैं, बताते हैं कि अन्नहु तबर्रा बिल मुअद्दा, क्योंकि ये जो नफल रोजा है इसके साथ अदा करने के साथ वो तबर्रो कर रहा है, एक नेकी कर रहा है, उसके ऊपर लाजम नहीं है। फला यलज़मुहु मा लम यतबर्रा बिही, और जितने हिस्से का उसने तबर्रो नहीं किया तो उतने हिस्से का उसके ऊपर लाजम भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि तबर्रो जो चीज होती है मा यानी आलल मुहसिनीना मिन सबील कुरान में है कि उनके ऊपर किसी किस्म का कोई हर्ज नहीं है नेकी करने वाले के ऊपर, तो लिहाजा यहां पर भी इसके ऊपर कुछ लाजम नहीं होना चाहिए। वलना अन्नल मुअद्दा कुर्बतुन व अमलुन, हना फरमाते हैं कि जो कुछ अदा किया गया रोजे का जो हिस्सा, नमाज का जो हिस्सा नफल नमाज का या नफल रोजे का, वो कुर्बत वाकया हो गया, नेकी बन गया, अमल और एक नेक अमल बन गया। पता जी वो सियानत हो बिल मुजिये अनिल इबताल, बस इसको कर गुजरने के जरिए से महफूज करना जरूरी है। इस चीज से महफूज करना बातल करने से, ऐसा बातल नहीं करना। ला तुबतिलु आमालकुम कुरान में सूरह हुजरात में है, लिहाजा इसकी वजह से इस अमल को बातल नहीं करना। वइदा वजब अल मुजियो, जब इसको कर गुजरना जरूरी हुआ, वजब अल कजाउ बितर्की ही, तो इसके छोड़ने की वजह से कजा भी लाजम हो जाएगी। सुम्मा इंदना ला युबाहु अल इफ्तारु फीही बिगैर उज़्रिन, फिर बगैर उज़्र के रोजे को यानी नफल रोजे को तोड़ना अनबूझ कर ये मुबाह नहीं है अहनाफ के नजदीक। फिर अहदर रवायतैनी, रवायतों में से एक में लिमा बैना, जैसे कि हमने जिक्र कर दिया कि अमल को बातल करना लाजम आता है। वह युबाहु बिउज़्रिन, हाँ उज़्र की वजह से तोड़ना जायज है, मुबाह है। और उज़्र क्या है? वज़ियाफ़तु उज़्रुन, उनमें से एक मेहमानी भी एक उज़्र है। आप कहीं पे चले गए किसी की दावत पर, तो वो शख्स ऐसा है कि अगर आप उसका खाना नहीं खाएंगे तो वो नाराज हो जाएगा, तो उसको तकलीफ पहुंचेगी, तो यहाँ पे आप उस रोजे को तोड़ दें, और बशर्ते के जवाल के बाद का वक्त ना हो। अगर जवाल के बाद का वक्त है तो अब तो रात का ही खाना उसके पास आप खा लें और रोजे को पूरा करें। जवाल से पहले जिस वक्त यानी अक्सर ऐसा भी बाकी है, इस वक्त के अंदर आप इसको तोड़ सकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफ्तर वक्ज यौमन मकानहु, आप रोजे को अफ्तार कर दीजिए और इसकी जगह पर दूसरा रोजा रख लीजिए। यह रवायत अबू दाऊद 43 ने अपने मसनद में जिक्र किया हजरत अबू सईद से, फरमाते हैं कि सना रजुलन तुआमन वदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसहाबहु, एक शख्स ने खाना तैयार किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा को दावत दी। قال رجل اني صائم, एक आदमी ने कहा कि मैं तो रोजे से हूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अखूका सना तुआमन वदाका,
आपके भाई ने आपको खाने के ऊपर बुलाया है, लिहाजा आप जो है इफ्तार करें और इसकी जगह पर दूसरे दिन कहीं रोजा रख लिया करें। اذا بلغ الصبي او اسلم الكافر في رمضان امسك بقيه يومهما। अब यहां से एक और बहस शुरू कर रहे हैं कि अहलियत पहले नहीं थी, अब इंसान के अंदर आ गई रोजा रखने की, तो अब वो क्या करे, या दिन के बीच में उसको ये अहलियत मिली है तो अब वो क्या करे। इसी जमन में यह है कि अगर बच्चा बालिग हो गया या फिर मुसलमान हो गया रमज़ान के महीने में दिन के वक़्त, अम सका बकियत यौमिहिमा, बालिग होते ही या मुसलमान होते ही उनके ऊपर रोज़ा लाजम हो गया, लिहाजा वो जो दिन है चूंकि उस दिन तो पहला हिस्सा तो उनका ऐसा गुजरा है कि उसमें उनके पास अहलियत नहीं थी, बकिया अभी आई है, तो लेकिन बकिया दिन के अंदर वो वैसे ही अपने आप को रोके रखेंगे, शब्बो बिल साइमीन करेंगे, यानी रोज़ा रखने वालों के साथ मुशाबहत के तौर पर। और फरमाते हैं कि अज़ाअन लिहक अलवक्त बितशब्बो, इस वक्त के हक को पूरा करने के लिए बितशब्बो यानी रोज़ेदारों के साथ मुशाबहत करके। लव अफ्तरा फीहि, अगर इस दिन वो इफ्तार भी कर लेते हैं, ला क़ज़ा अलैहिमा, इनके ऊपर कोई भी क़ज़ा नहीं होगी, लिअन्न सौम गैर वाजिबन फीहि, क्योंकि इस दिन इनके ऊपर रोज़ा वाजिब नहीं है। वसामा मा बादहु, और उसके बाद जितने भी दिन आएंगे उनका उनके उन दिनों में उन्होंने रोज़ा रखना है। लितहक्कुक़ सबब वल अहलिया, सबब भी मुतहक्क़क़ है रोज़ा रोज़े का वक़्त, और अहलियत भी इनके अंदर पाएगी। वलम यक़ज़िया यौमहुमा, इस दिन की कज़ा नहीं करेंगे, वला मा मज़ा, और नहीं इससे पहले की, लिअदम अल-खिताब, क्योंकि इन दिनों में उनके उनकी तरफ खिताब जो रोज़े का था कुतिबा अलैकुम अस-सियाम का वो मुतवज्जिह ही नहीं था। वहादा बिखिलाफ़ अस-सलाह, ये मसला नमाज के तरह नहीं है, लिअन्न सबब फीहा अल-जुज़ अल-मुत्तसिल बिल-अदा, क्योंकि नमाज के अंदर जो सबब है वो वाला जुज़ होता है वक़्त का जो अदायगी के साथ मुत्तसिल होता है, और वो जो मुत्तसिल जुज है अदायगी के साथ वो सबब बनता है। फवुजिदतिल अहलियतु इंदहु, और उस वक्त यानी जब सबब पाया गया, और जिस वक्त ये अभी इनकी तरफ मतलब जोर की नमाज के वक्त में ये मुसलमान हुए या बालग हुआ, तो जोर की नमाज के आखिर तक का जो वक्त है ये इनके पास है और इनके ऊपर लाजम हो जाएगा, क्योंकि हर वक्त का नमाज के वक्त का शुरू का हिस्सा वो सबब नहीं बनता उस नमाज का, बल्कि जिस वक्त अदा करेगा उस वक्त के साथ जो मुत्तसिल वक्त होता है वो सबब बनता है, तो लिहाजा उस वक्त इनकी अहलियत पाएगी, तो लिहाजा ये नमाज की कज़ा करेंगे, यानी उस दिन की नमाजों की कज़ा इन्होंने करनी है। हर नमाज का वक्त ये पाएंगे और वो वक्त जिस वक्त इन्होंने अदा करना है तो उसका मुत्तसिल हिस्सा उसका सबब बनेगा। लेकिन वफी सौमिन अल-जुज़ अल-अव्वल, और रोज़े के अंदर मुत्तसिल ही नहीं है बल्कि रोज़ा तो पूरा एक ही रुकन है, तो उसका सबसे पहला हिस्सा सुबह सादक के वक्त जो होता है वो उस रोज़े का सबब बनता है, तो उस वक्त उनकी अहलियत ही नहीं। वल अहलियत मुनादिमत इंदहु, और उस वक्त उनकी अहलियत मुनादिम थी, तो इसलिए रोज़ा इनके ऊपर लाजम नहीं होगा। وعن ابي يوسف رحمه الله امام ابو يوسف رحمه الله سے ایک روایت ہے کہ انه اذا زال الكفر اب الصبا یعنی کفر زائل ہوا ہے اور بچپن اس کا زائل ہوا ہے قبل الزوال زوال سے پہلے پہلے فاریح القضاء تو اس صورت میں اس کے اوپر قضاء لازم ہوگی لانه ادرک وقت النیہ کیونکہ نیت کا جو وقت ہے زوال سے پہلے پہلے کا وہ اس نے پا لیا ہے اور اس کے اندر اس کی اہلیت मौजूद है। वजह ज़ाहरी, और जो ज़हर रवाया की जो वजह है जिसमें यह कि दोनों के ऊपर उस दिन का रोज़ा लाजम नहीं है, वो ये कि अन्न सौम ला यतजज़ा वजूबन, वजूब के एतवार से रोज़े के अंदर तजज़ी नहीं है, टुकड़े टुकड़े नहीं है, ऐसा नहीं है। अहलियतुल वजूबी मुनादिमतुन फी अव्वलिही, तो रोज़े के अव्वल वक़्त के अंदर अहलियत यानी वजूब की अहलियत वो मुनादिम है, जब मुनादिम है तो लिहाजा ऐसा नहीं हो सकता कि कुछ ऐसे के अंदर अहलियत ना हो और कुछ ऐसे के अंदर अहलियत हो तो वो ऐसा हो जाएगा, तो तजज़ी नहीं है। इल्ला अन्ना लिस्सबी, इल्ला ये कि बच्चे के लिए इस चीज़ की इजाज़त है कि अयनविया ततव्वा फी हादिही सूरा, इस सूरत के अंदर जब ज़वाल से पहले पहले वो बालिग हो गया है तो वो नफल रोज़े की नियत कर सकता है, दून अल काफिर, न के काफिर, अला मा क़ालू, जैसे फुक़हा फरमाते हैं, लिअन्न अल काफिर लैस मिन अहल ततव्वु अयज़न, क्योंकि काफिर तो नफल का भी अहल नहीं है, नफल रोज़े का भी अहल नहीं है,
बच्चा तो कम अज कम आल है, वसबी आल लहू, बच्चा नफल रोजा रख सकता है, इसलिए बच्चे के लिए इस तरह की नियत करना यहाँ पे दुरुस्त है, न के काफर के लिए है। वैदा नवल मुसाफिर इफ्तारा सुम कदीम अल मिसरा قبل الزوال نوى الصوم اجزاه। मुसाफिर ने इफ्तार की नियत की, इसके अंदर भी यही अहलियत का ही मसला है कि पहले अहलियत नहीं थी और आधे वक्त के अंदर उसके पास रोजे की अहलियत आ गई, तो मुसाफिर था तो मुसाफिर को रोजा इफ्तार करने की इजाजत थी, तो उसने सहरी की और सफर के अंदर और नियत ये की थी कि आज मैं रोजा नहीं रखूंगा, लेकिन खाया पिया कुछ भी नहीं है। फिर ثم قدم المصرى अपने शहर के अंदर आ गया, मुकीम हो गया जवाल से पहले पहले, फनवा सौमा और आकर उसने शहर के अंदर रोजे की नियत कर ली, अजअहू, तो ये नियत उसके लिए काफी हो जाएगी और ये रोजा इसके लिए काफी हो जाएगा। लअन्न सफरा ला युनाफी अहलियत अलवुजूब, इसलिए कि जो रोजा सफर जो है वो रोजे के वाजिब होने की अहलियत के मुनाफी नहीं है, रोजा तो बहरहाल उसके ऊपर वाजिब होता है और उसकी उसके पास अहलियत भी होती है, लेकिन एक उजर की वजह से उसको इजाजत दी जाती है कि आप रोजा इफ्तार करो, लेकिन अहलियत उसके पास होती है, जब होती है तो अब अगर वो आ गया तो अब ये काफिर की तरह या नाबालिग बच्ची की तरह नहीं है, नफ्स आलियत इसके पास मौजूद थी लेकिन सिर्फ एक मजबूरी की वजह से वो नहीं रख सकता था, वो मजबूरी खत्म होगी तो वही आलियत वापस लौट आएगी। वला से हाथा शुरू आई, एज अ सफर जो होता है वो वजूब की आलियत के भी मुनाफी नहीं है और शुरू करने के दुरुस्त होने के भी मुनाफी नहीं है, रोजे को कोई बंदा रखना चाहे सफर में तो रख भी सकता है। इन काना फी रमजान, अब अगर ये मुसाफिर रमजान के अंदर था, फाले ही यसूमा, इस सूरत में तो उसके ऊपर लाजम है जब वो मुकीम हो गया जवाल से पहले पहले तो वाजिब है उसके लिए कि वो रोजा रखे, पहले तो नफल रोजे की बात हो रही थी। लिजवाल मुरखिसी फी वक्त निया, क्योंकि वो जो रुख्सत देने वाला उजर था ज़ेनी सफर वो जायल हो चुका है नियत के वक्त में, यानी जवाल से पहले पहले अब इसके ऊपर रोजा रखना लाजम हो गया है। आला तरा, आप देखते नहीं कि अन्नहुलाकान मुकीमन फी अव्वल यौम, अगर ये अव्वल वक्त के अंदर मुकीम होता तो फिर इस सूरत के अंदर यानी अव्वल वक्त में मुकीम होता, सुम मसाफरा फिर सफर के लिए निकल जाता, तो ला युबाहु लहुल फित्रु, इस सूरत के अंदर उसके लिए रोजा इफ्तार करना दुरुस्त नहीं था, तरजीहन ले जानेब इकामा, मुकीम होने की जानब को तरजीह देते हुए, हाजा औला, तो इस सूरत के अंदर तो ज्यादा औला है, तो इसलिए कि इस सूरत के अंदर तो शुरू का जो हिस्सा है वो हिस्सा सफर में गुजरा है और बाद में वो अब मुकीम हो चुका है और वो उजर भी जायल हो चुका है, और जब उजर जायल हो चुका है तो बतरीके ओला इसको रोजे की नियत कर लेनी चाहिए और रोजे को बरकरार रखना चाहिए, जबकि इस सूरत के अंदर तो जब वो मुकीम है और उस सूरत में जब सफर शुरू करता है तो रात को उसने इफ्तारी सफर में करनी है, तो उस सूरत के अंदर है भी सफर लेकिन इसके बावजूद उसको कहा गया है कि आप रोजा न तोड़ो चूंकि आप घर से इकामत की नियत में आपने इकामत की हालत के अंदर आपने इस रोजे को रखा है, तो लिहाजा इस सूरत के अंदर जब उसको इजाजत नहीं है, जो हमारा मसला है मुसाफिर जब मुकीम हो जाए तो रात को वैसे भी वो मुकीम हो गया तो सूरत में बतरीके वाला उसको इजाजत नहीं है रोजा इफ्तार करने की, लिहाजा रात तक वो उस रोजे को मुकम्मल करे। अल्लाह ये कि अगर इन दोनों मसलों के अंदर वो इफ्तार कर लेता है, यानी मुकीम था मुसाफिर हो गया या मुसाफिर था मुकीम हो गया, अगर इस दोनों सूरतों में अगर वो इफ्तार कर लेता है, ला तलज़मुहुल कफ़ारा, कफ़ारा लाजम बहरहाल नहीं होगा, लिक़याम शुबहातिल मुबीह, यानी सफर तो रोजे को इफ्तार करने की के लिए एक उजर है और मुबाह करार देने वाला उजर है, उसका उसके शुबे के कायम होने की वजह से, क्योंकि बहरहाल दोनों सूरत में सफर तो है, एक सूरत में पहले और दूसरी सूरत में बाद में सफर तो बहरहाल है, तो इस शुबे की वजह से कफारा साकत हो जाएगा। तो आज का सबक यहीं पे ही रोकते हैं और अगले सबक में हम जिक्र करेंगे कि कोई बेहोश हो जाता है रमजान मुबारक में या मजनून हो जाता है और उसकी अकल जाहिर हो जाती है, तो उस सूरत में उसके रोजों का क्या हुक्म होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।